हेलो सर, नमस्कार। ये वीडियोकॉन ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का टप है। इसे हम इसमें फिटिंग करेंगे। इसको चारों चौकर इसमें लगाना होता है, बारी बारी करके ये चारों तरफ से हैंग करेंगे। और उसके बाद कैसे इसमें बैठाना है, ये हमने इसको बैठाल दिया है। ये वीडियोकॉन का फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। अब इसके कैबिनेट को हम बैठा लेंगे। ये साइड में इसका डोर स्विच है, इसको साइड में बचा के नीचे कर देना है। इसके कैबिनेट को बैठाल दें अच्छे से। ओके, थैंक यू।